नमस्कार दोस्तों, मैं फिर एक बार आपका स्वागत करता हूँ हमारे चैनल पे। तो आज हम करेंगे अनबॉक्सिंग एक पावर बैंक की, जिसे मैंने अमेजोन से 450 में परचेस किया था। ये एम्ब्रेन कंपनी का है। आप बॉक्स पे देख सकते हो, पावर बैंक का फ्रंट व्यू देखने को मिलता है। इसमें 2 कलर अवेलेबल है, एक ब्लैक एंड एक वाइट। मैंने इसे ब्लैक कलर में परचेस किया है और यहाँ पे लिखा है मेड इन इंडिया 10,000 mAh पॉलीमर पावर बैंक। इसी की साइड में हमें देखने को मिलते हैं कुछ डिटेल्स इसकी। compatible with 2 phones, 2.4 एम्पियर आउटपुट और इसकी कैपेसिटी लिखी हुई है 10,000 mAh डुअल यूएसबी आउटपुट। यहाँ पर उसकी कुछ और स्पेसिफिकेशन लिखी हुई है, मॉडल नेम, कैपेसिटी, लिथियम पॉलीमर इसका सेल टाइप है। और हमें इसमें इनपुट 5 वोल्ट 2.1 एम्पियर का देखने को मिलता है और इसकी चार्जिंग टाइम है लगभग 5 to 7 आवर्स। तो चलिए इस लीड को हम हटाते हैं। सील को तोड़ते हैं। तो ये है पहले हमारा पावर बैंक। तो बहुत ही हेवी लग रहा है। यहाँ पर है यूज़र मैनुअल। यहाँ पर और उसकी कुछ डिटेल लिखी हुई है। यहाँ पर हमें एक माइक्रो यूएसबी टू यूएसबी टाइप ए केबल देखने को मिलती है। बहुत ही छोटी है लेकिन अच्छी है। और नीचे हमें एक पाउच देखने को मिलता है और एक कार्ड। थैंक यू फॉर चूजिंग एम्ब्रॉन। इसको ओपन करते हैं हम। तो कुछ इस टाइप का ये पाउच देखने को मिलता है हमें। तो चलिए अब हम इसको टेस्ट करते हैं पावर बैंक। इसकी बिल्ड क्वालिटी तो अच्छी है इस प्राइस सेगमेंट में। यहाँ पर हमें ऊपर 2 यूएसबी आउटपुट देखने को मिलते हैं और एक माइक्रो यूएसबी फॉर चार्जिंग। यहाँ पर साइड में हमें कुछ भी नहीं मिलता है और राइट हैंड साइड में हमें एक पावर ऑन ऑफ बटन देखने को मिलता है, जिसकी क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं हिल रहा है। तो हमें फ्रंट साइड में एम्ब्रेन की ब्रांडिंग देखने को मिलती है और यहाँ पर लिखा है 10,000 mAh। और यहाँ पर आप देख सकते हैं 4 LED है शायद। इसे हम ऑन करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर चारों LED जल चुकी है, जो बैटरी परसेंटेज भी इंडिकेट करते हैं। मतलब पहला LED लाइट 25%, दूसरा 50%, तीसरा 75% और चौथा फुल 100%। यहाँ पर हमें 2 टेक्सचर देखने को मिलते हैं। यहाँ पर ऊपर की साइड में थोड़ा अलग ही टेक्सचर है, आप देख सकते हो, और नीचे अलग है। बिल्ड एंड फिनिशिंग बहुत ही अच्छी है, लेकिन सिर्फ इस बटन को में ही थोड़ी ये दिख रही है आपको, ये हिल रहा है। इस बटन को हम 2 बार क्लिक करेंगे तो ये ऑफ हो जाएगा, आप देख सकते हो। ऑफ होगा, ऑन। तो चलिए अब हम इसे टेस्ट करते हैं। ये मेरे पास रेडमी का 7 है। हम इसे चार्ज करके देखते हैं। आप देख सकते हो तुरंत ही चार्ज होने लगा है 58%। इस फ़ोन की बैटरी लगभग 4000 mAh है। इसे मैंने 0 to 100% चार्ज किया था। इस पावर बैंक से तो लगभग मुझे 3 आवर एंड 40 मिनट्स लग चुके थे। इसे मैंने चार्जिंग किया था पावर बैंक को, तो हमें लगभग 6 to 7 आवर्स लग चुके थे, अराउंड 6 or 20 मिनट्स। इसे मैंने
10 वाट के चार्जर से चार्ज किया था। आप देख सकते हो रियलमी का एक चार्जर है 10 वाट का। इसे हम चार्ज करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं पहले चारों एलईडी लाइट ब्लिंक हुई और 3 ही लग रही है और चौथी ब्लिंक हो रही है। मतलब ये 75% चार्ज है। 75 to 100% चार्ज हो रहा है। तो आपको इस पावर बैंक के बारे में और कुछ जानना होगा तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हो। इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं ऐसे ही नई टॉपिक के साथ अगली वीडियो में मिलता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।